दक्षिण कोरिया के मुआन में रविवार को भीषण प्लेन हादसा हुआ। प्लेन में सवार 181 लोगों में से सिर्फ 2 की जान बचाई जा सकी, बाकी सभी लोगों की मौत हो गई। ये प्लेन थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक से आ रहा था। रिपोर्टों के मुताबिक लैंडिंग के समय विमान के पहिए नहीं खुले और ये रनवे से फिसलकर दीवार से टकरा गया। रिपोर्टों के मुताबिक प्लेन हादसे की वजह किसी पक्षी से टक्कर हो सकती है। रिपोर्टों में अधिकारियों के हवाले से बताया गया है कि हादसे से कुछ समय पहले पक्षी के होने की जानकारी दी गई थी। हादसे में बचे चालक दल के सदस्य ने भी पक्षी के टकराने की बात की है। असल जानकारी जांच के बाद सामने आएगी।